डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम निर्मल है। ये टाइपिंग टेस्ट सेकंड टेस्ट है। बेटा एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि कंप्यूटर को किसने इन्वेंट किया है? चार्ल्स बेबेज। ठीक है, शाबाश बेटा, स्टार्ट कीजिए। यस, कोई बात नहीं, स्टार्ट करें। हाँ जी बेटा, हो गए। वालेकुम सलाम। यस, शाबाश बेटा, वेरी गुड। आपका स्कोर तो बड़ा अच्छा है, 56। यस बेटा, 56 आपका स्कोर है। इस हिसाब से आपके चूँकि 50 से ऊपर नंबर है तो आपको 25 में से 25 नंबर पूरे दिए जा रहे हैं। शाबाश, वेरी गुड।